निशा, कॉफी दे दो ना। हाँ बस ले आई। तुम फटाफट से फ्रिज से दूध निकालना। निशा, दूध अभी भी नीचे रखा हुआ है यार। मॉम हमेशा कहती है कि दूध ऊपर वाले शेल्फ में होना चाहिए ताकि वो फ्रेश रहे। भूल गए? ये लॉयड रेफ्रिजरेटर है। Lloyd refrigerator with 10 vent technology, which gives even and uniform cooling throughout the fridge that keeps all your fruits, vegetables and food fresh.